थोड़ी के नीचे लेकर पेंट करवाता हूँ हाथों उस पर। नारायण जी अच्छा एड़ी पंजे मिलाएं, पंजों में खिंचाव लें, दोनों एड़ियाँ उठाते हैं इन चम्मच से लगाएं। पंजे खींच के रखो पीछे। दोनों हाथों खोल दें। हाँ तो पहले विश्राम कर लिया ना। पंजे खींच के रखो पीछे। अब लगाना दिखानी तम्बों से और खींच के रखो पीछे। हाँ अब पड़ता नहीं घुटनों दबाव। दाएं हाथ बाएं हाथ में लगा दें, ऐसे करो। सो गए। गर्दन पीछे खिंचाव दें। ये नहीं शरीर के साथ लगी होनी चाहिए दोनों कोने। गर्दन में खिंचाओ, हथेलियों पर भार देते हुए हल्का सा कोनी को ऊपर की ओर उठा दें। एड़ी पंजे पीछे मिले रहे। गर्दन को खींच के रखें। धीरे धीरे गर्दन में खिंचाव रखें। गर्दन एड़ी पंजे मिलाओ आप, देखो सर्वाइकल ठीक होगा। गर्दन खींचो पीछे की ओर और खींचो। एड़ी पंजे मिलाओ, पंजे पीछे की ओर खींच दो। धीरे धीरे छाती का भाग आ दीजिए। गर्दन में खिंचाव रखें आखिर तक, ढीली नहीं छोड़नी गर्दन। खिंची हुई गर्दन। दोनों पैरों खोल दें पीछे की। दोनों पैरों को दाएं बाएं हिलाएं। दोनों पैरों को दाएं बाएं हिलाएं। दाईं ओर हाथ रखें, बाईं ओर से घुटने मोड़ करके धीरे धीरे हाथ आसन कर पसीना आया हुआ है। अपना अपना नहीं ओढ़ लें अभी किसी को। अभी भगवान को याद कर रहे थे। भगवान घर आजा, हर बूंद सिफारिश है। भाई देखो बारिश आ गई है। हमारे योगा करते करते सभी उठ गए अपने आसन लेकर। सर आप तो वहाँ चलिए जल्दी से। कोई नहीं, फिर भी दोनों भुजाएं का अनुसार श्वास लेते एड़ियां ऊपर उठाएं। धीरे धीरे से उठाओ एड़ियों को ऊपर, वापस फिर उठाएं। फिर से उठाएं। दाएं बाएं क्या हो गया? मैं क्या शवासन ज़्यादा आसान है।
बारिश नहीं आई। आए बुछारे हैं ऐसे। बैठो ना जी, आप कहाँ जा रहे हो? हैं? जाना है कहीं? शीतली प्राणायाम करके जाना है। हाँ, अभी तो 80 का भी रह रहा है। बारिश ने दे दिया चकमा। कोई बारिश नहीं आई देखो। सूर्य वेदी प्राणायाम। अंगूठा दाहिना हाथ पैर बाएं नाक से सकती श्वास को करें। लंबा सांस पर एक बार करें। दाएं नाक से धीरे धीरे सांस को करें। अच्छे से करो। ये नहीं आप नासिका को मोड़ रहे हो। यहाँ लगाओ हल्का सा। देखो ये नहीं, ये गड्ढा इसमें लगा दो हल्का, मोड़ नहीं ना। सर सिर्फ दाएं को ही करना होता है कि बाएं को भी? बाएं को करना है, दाएं को नहीं करना। दाएं से तो फिर गर्मी उत्पन्न हो जाएगी। क्या अनुलोम विलोम प्राणायाम। दाएं हाथ प्राणायाम करना है, बाएं हाथ प्राणायाम। अंगूठा दाएं नासिका पैर बाएं नासिका से धीरे धीरे श्वास को करें। विपरीत नासिका से धीरे धीरे श्वास को करें। दाएं से श्वास को बाएं नासिका से धीरे धीरे श्वास को प्रसन्नचित्त मुद्रा में कमर गर्दन को सीधे रखें। ये नहीं आपकी गर्दन में इसीलिए दर्द होता है, आप यानी ऊपर नीचे होते हैं। उसमें जो नाक दाई साइड से बंद करना था, ऐसे या ऐसे करना था? दाएं से बंद करना। अच्छा वही किया था। इधर सीधा देखो, आप उधर देख रहे हो।
बाएं नाक का श्वास, विपरीत नाक का से धीरे धीरे श्वास। आंखें खोलो, हाँ बनी। ऐसे करते हैं, ऐसे नहीं, सीधा रखना पड़ा। फिर है नहीं आपको गर्दन में इसीलिए दर्द होता है क्योंकि एक बार रखिए, एक बार रखिए। क्योंकि हमारी श्वास है गिरती थी तो फिर बनती नहीं। अब दोबारा करके देखिए। नहीं अभी करेगा, अभी करेगा। सर इसमें कमर गर्दन भी सीधी रखेंगे ना? हाँ, कोई भी हिस्सा नहीं हिलना चाहिए, ऊपर नीचे हो रहेगा। तो वो मैं ब्रीद नहीं है बॉडी नहीं करना नहीं। अपने आप हाँ। नॉर्मल ब्रीद आए। ओके ठीक हाँ, चलो। वो नहीं करना। अंगूठे यहाँ रखो, दोनों भुजाएं ऊपर उठाते हैं, 5 नहीं नीचे लाते। क्या अंगूठे यहाँ रखो, दोनों हाथ नीचे लाते, चेहरे पर सब दिखाते। क्या अंगूठे यहाँ रखो, सच्चे सांस पकड़ें। क्या दाएं हाथ नीचे, बाएं हाथ। ये नहीं पड़ता, ये पड़ता सर मैं कर रही थी। सारे कर रहे थे। मेरा उधर ध्यान था, आप कर रहे थे। तो अरे उससे ये असर नहीं पड़ता क्योंकि तो हमारे को मसला नहीं है जो वैसे पूरा है पूरी मत खुल जाती है। जितना रखो कर रखो, ठीक से रखो। नहीं आगे नहीं करना, ये रखो सर्वाइकल इसीलिए यार करो दोबारा, आप भी करो, जोर लगा दो थोड़ा। अब देखो कहाँ असर पड़ा है। पीठ में पड़ता सर, यहाँ नहीं पड़ता, ये नहीं यहाँ कि पड़ता, घींच पड़ता है। यहाँ पड़ता है, ये ये देखो, यहाँ घींच पड़ता है। ये नहीं पड़ता ये बिल्कुल ये सारी नसनालियाँ खिंच जाती है हमारी। फिर और ब्लॉकेज कहाँ से होती है? ऐसे तो होती है। दोनों भुजाएं दोनों हाथ दोनों को खिंचा, गर्दन को पीछे जाओ आगे। दोनों भुजाएं आएंगी, दोनों हाथ करने को लगाएं, जीवा को मोड़ते पैर में लगाएं, क्रैशिंग करते हैं। ये नहीं करोगा करना।
दोनों हाथ घुटनों पैर कमर गर्दन सीधे या आंखें को मत लगाएं। श्वास को बाहर निकालें, मूल बंद लगाएं। निष्कासन हुआ तो दोनों ऊपर की ओर श्वास को भरें, संचय श्वास को बाहर फेंकना है। कि दूसरी आवाज़ से भी मत करें। अगर है नहीं ज़्यादा जोर लगाने की जरूरत नहीं, इसमें धीरे धीरे से कर लो। फिर कर लो अच्छे मन से। अगर चित्ता ताने में करोगे तो फिर यहाँ से करो, ऊपर वाव गलत पड़ेगा। खींचना नहीं, बाहर की ओर फेंकना है। हाथ में खींचना नहीं, श्वास तो अपने आप ही आ जाएगा। बाहर की ओर फेंकना है, हल्का सा हल्की सी शक्ति लगा दो। श्वास को बाहर निकालें, क्षमतानुसार बाहर भी रोकें। पेट को ढीला करें, गर्दन को सीधी करें। श्वास को भरें, भरे श्वास को क्षमतानुसार। श्वास को समान्य करें, एक आग करें। कमर को सीधे करो बिल्कुल। अब है नहीं, दिल ही नहीं छोड़ने का ऐसे। रीढ़ भी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। सीधी करो रीढ़ को। श्वास को बाहर निकालें, क्षमतानुसार बाहर रोकें। पेट को ढीला करें, गर्दन को सीधी करें। श्वास को बढ़ें, भरे श्वास को क्षमतानुसार। श्वास को समान्य करें, प्रभाव को महसूस करें। जहाँ दिल के अग्नि लगा बाएं हाथ नाभि पास ऊपर, दाएं हाथ कमर गर्दन सीधी, आंखें कमर पर बंद। आज तो टाइम है। ओम नमः नहीं सोच सकता है, बस शुरू से चेहरे पर पसंद। ओम की दो ध्वनि सुने, उसके बाद में
ओम का मान। आते जाते वहाँ से सताहार से सोने से पहले 5 मिनट का आसन सुन सकते हैं। दिन में किए गए कार्य देखिए, भूल से कोई गलती हो पर कुछ ऐसा ना। इसे 7 लंबे वैदिक प्रार्थना और शांति का गहरा श्वास करें। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभावहे। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनं उर्वारुकमेव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। शान्तिरन्तरिक्षं शान्ति पृथ्वी शान्तिराप शान्तिरोषधयः शान्ति ब्रह्मत्या शान्ति शान्ति ब्रह्म शान्ति सर्वे शान्ति शान्ति।